हाय फ्रेंड्स, फेंगशी में लोगों की पहली पसंद में लाफिंग बुद्धा, विंडचैम या फिर क्रिस्टल आता है। इनके बढ़ते चलन के अलावा कई दूसरी चीज़ें ऐसी भी हैं जिन्हें लोग खरीदना काफ़ी पसंद करते हैं, जिनमें सबसे ज़्यादा लकी कैट है। बैटरी से चलने वाली इस कैट को घर में रखने से खुशहाली और सुख शांति आती है। इसके अलावा ये कैट बच्चों की पढ़ाई में भी काफ़ी मदद करती है। इस कैट का एक हाथ ऊपर की तरफ रहता है और लगातार हिलता रहता है। ऐसा माना जाता है कि ये कैट धन तो देती ही है, साथ में संकटों से हमारी रक्षा भी करती है। फ्रेंड्स, अगर ये इन्फॉर्मेशन आपको पसंद आए तो कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएं और इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक्स फॉर वॉचिंग मी।